दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एलेक्स सिरप के बारे में, जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ये ग्लिनमार्क कंपनी का सिरप आता है। अगर इसके साल्ट की बात करें तो डेक्स्ट्रोमेथोरफेन हाइड्रोब्रोमाइड और फेनिलफ्रिल हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेरेंडामाइन, ये इसके अंदर साल्ट होता है। अगर इसके यूज़ के बारे में बात करें किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है, ये ड्राई खांसी का बहुत ही ज़्यादा अच्छा सिरप है। जैसे कि ड्राई खांसी हो या फिर अस्थमा वाली खांसी हो या फिर एलर्जी वाली खांसी हो या फिर गले में इरिटेशन है, मतलब खांसी किसी भी प्रकार की है, खांसते खांसते आंसू निकल आते हैं, तो ये खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा सिरप है। अगर इसके अडल्ट डोज के बारे में बात करें तो 10-10 ml दिन में 3 बार, फिर भी एज और वेट के अकॉर्डिंग डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करें। और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।